2 घंटे 14 मिनट की स्पीच इतनी उबाऊ थी कि आपके सबसे प्रिय लोग ऊँग रहे थे। ये देखिए क्या। दोस्तों, कल देश के जिले इलाही संसद में खूब दहाड़े हैं। इतना दहाड़े हैं, इतना दहाड़े हैं, इतना दहाड़े हैं कि खाली कुर्सियों को उनकी दहाड़ सुननी पड़ी है। जी हां, खाली कुर्सियों को इसलिए उनकी दहाड़ सुननी पड़ी क्योंकि विपक्ष जो है वो मणिपुर पर देश के प्रधानमंत्री को सुनना चाहता था, पर देश के प्रधानमंत्री ने सिर्फ 1.5 घंटे तक कांग्रेस को कोसने के अलावा, विपक्ष को कोसने के अलावा कोई दूसरा काम नहीं किया। और जब विपक्ष उनके भाषण का बायकॉट करके बाहर निकल गया, तब चैन की सांस देश के जिले इलाही ने ली और एक गिलास पानी पिया कि अब मैं पूरी तरीके से निश्चित हूं और जो कुछ भी बोलूंगा वहां तो अपने ही लोग हैं, खाली कुर्सियां हैं, वो क्या मेरा विरोध करेंगी और वो क्या मेरे भाषण का जवाब देंगी। इसलिए देश के जिले इलाही की दहाड़ इतनी जबरदस्त थी, इतनी जबरदस्त थी कि उनके ही अपने सांसद जो हैं वो पार्लियामेंट में बोर होने लगे और उन्हीं के अपने सांसद जो हैं वो बैठे बैठे सोने लगे। और सिर्फ सांसदों की ही बात छोड़ दीजिए, यहां तक कि देश के जिले इलाही के भाषण को सुनते सुनते खुद स्पीकर साहब ओम बिरला भी सो गए। तो सिर्फ और सिर्फ देश के जिले इलाही ने अगर कोई काम किया तो अपने ही लोगों को पकाने का काम किया, जिससे पक करके वो बुरी तरीके से सो गए। पहले इस वीडियो पर नजर डालिए। आपने ये वीडियो देखा, इसमें आपको देश के गृह मंत्री जो हैं उबाही लेते हुए दिखाई दे रहे होंगे। आपको इसमें जयशंकर दिखाई दे रहे हैं, तेजस्वी सूर्य दिखाई दे रहे हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया, उनके अपने सांसद, उनके अपना कैबिनेट मंत्रालय उनके बोर भरे भाषण से पक करके सोने लगा, उबाही लेने लगा। जिसके बाद आप इस दूसरे वीडियो पर नजर डालिए। आदरणीय अध्यक्ष जी, आपने ये दूसरा वीडियो देखा स्पीकर ओम बिरला का, जहां माननीय अध्यक्ष जी, जब देश के प्रधानमंत्री ने बोला तब जाकर के माननीय अध्यक्ष जी की नींद जो है वो खुली है। अरे जिले लाही तो बोल रहे थे, मैं सो कैसे गया? हां जी बोलिए। ये चीजें जो हैं वो पार्लियामेंट में खासतौर पर देखने को मिली। और जो तीसरा वीडियो है, इस वीडियो पर भी नजर डालिए। स्वाभाविक है, मैंने ये सुना, मैंने ये मुझे देखा, स्वाभाविक है। मैंने ये सुना, मैंने ये मुझे देखा, स्वाभाविक है। मैंने ये सुना, मैंने ये मुझे देखा, स्वाभाविक है। मैंने ये सुना, मैंने ये मुझे देखा, स्वाभाविक है। मैंने ये सुना, मैंने ये मुझे देखा, स्वाभाविक है। आपने ये वीडियो देखा, ये वीडियो है शिव सैनिक का। जी हां, वो शिव सैनिक जो सच्चे निडर होते हैं, किसी से भी भिड़ जाते हैं। पर अफसोस ये चोरी वाले शिव सैनिक थे, जहां देश के प्रधानमंत्री के भाषण से बोर होकर के वो अंगड़ाई ले ही रहे थे कि कैमरा आ गया और हाथ नीचे करने पड़ा। ये तस्वीर देश के पार्लियामेंट से देश की जनता के सामने गई है और इन्हीं तस्वीरों को लेकर के सुप्रिया श्रीनेत ने मोदी के भाषण को लेकर के क्या कुछ कहा है, पहले उनके बयान पर नजर डाली। आज इंडिया की बहुत बड़ी जीत हुई। 100 दिन से मणिपुर पर कुछ ना बोलने वाले, सदन से भागे भागे फिरने वाले, मुंह छुपाकर चले जाने वाले मोदी जी को इस अविश्वास प्रस्ताव ने मजबूर कर दिया कि उनको सदन आकर मणिपुर पर अपनी चुप्पी तोड़नी पड़ी और वक्तव्य देना पड़ा। यह अपने आप में एक बहुत बड़ी जीत है। 2 घंटा 14 मिनट मोदी जी ने सदन में वक्तव्य दिया। आपको पता है वो मणिपुर पर कितनी देर बोले? 2 मिनट। सही सुना आपने,
मणिपुर पर इस देश के प्रधानमंत्री 2 घंटा 14 मिनट में से 2 मिनट बोले, 6:44 से लेकर 6:46 तक। 2 घंटे 14 मिनट की स्पीच इतनी उबाऊ थी कि आपके सबसे प्रिय लोग ऊँग रहे थे। ये देखिए कैसे जम्हाई ले रहे थे ये लोग। खैर, 2 घंटा 14 मिनट बोलने के बावजूद प्रधानमंत्री मणिपुर पर 2 मिनट बोले, जैसा कि मैंने आपसे कहा। 1 घंटा 38 मिनट बोलने के बाद प्रधानमंत्री जी का गला सूख गया। इतना लांछन, इतना झूठ बोल चुके थे, इतना फेंक चुके थे, तो मोदी जी को पानी पीना था। ये तस्वीर याद है ना, अडानी के वक्त मोदी जी को प्यास लगी थी। फिर ये तस्वीर हम लोगों ने खूब यूज करी थी, क्योंकि डर सबको लगता है, गला सबका सूखता है। तो जब 1 घंटे 38 मिनट के बाद मोदी जी को पानी पीना था, तो कैमरा मोदी जी से हटकर स्पीकर पर चला गया। मोदी जी ने पानी पी लिया। थक गए थे कोसते कोसते, कांग्रेस को, विपक्ष को, राहुल जी को, सबको। तब विपक्ष को लगा कि ये बोलने वाले हैं नहीं, और उन्होंने वॉकआउट किया, और बिल्कुल सही किया। मोदी जी ने उसके बाद मणिपुर पर बोला। पहले तो वो 2-3 मिनट ये समझाते रहे कि अमित भाई सब बोल ही चुके हैं, और उसके बाद 6:44 पर 2 मिनट के लिए वो मणिपुर पर बोले। क्या बोले? बोले कि बहुत आहत हूं, महिलाओं के साथ गलत हुआ है और हम सबको साथ में मिलकर करना है, वहां पर शांति फिर से लौट रही है। ये बोले प्रधानमंत्री जी। कोई जिम्मेदारी नहीं, कोई जिन लोग शहीद हो गए उनके लिए श्रद्धांजलि नहीं, कुछ नहीं। तो मोदी जी, आपसे 4 सवाल तो अभी भी बने हुए हैं। 100 दिन से मणिपुर क्यों नहीं गए? मणिपुर पर अपने आप ने चुप्पी अपने आप क्यों नहीं तोड़ी? उस भयावह वीडियो के बाद ही 36 सेकंड क्यों बोला? आपकी जिस सरकार पर ना आपके विधायक का, ना गवर्नर का, ना सुप्रीम कोर्ट का, आपके खुद के विधायक का विश्वास नहीं है, वो अभी तक क्यों बनी हुई है? क्यों बर्खास्त नहीं किए गए वीरेंद्र सिंह? और अंततोगत्वा मोदी जी, ये पूछना था, जिस शांति की आप बात कर रहे हैं, उस शांति में असम राइफल में और मणिपुर पुलिस में तनातनी है, दोनों एक दूसरे के खिलाफ FIR कर रहे हैं। आपने सुना सुप्रिया श्रीनेत को, जहां उन्होंने एक एक चीज बारीकी से सामने रख दी। जहां विपक्ष मणिपुर पर और देश की जनता मणिपुर पर देश के प्रधानमंत्री को सुनना चाहती थी, तो पहले मैंने कितना बढ़िया काम किया, अपना डंका खुद ही अपने भाषण से बजवा दिया। अब मेरे पास टेबल नहीं है, वरना मैं आपको बताता कि किस तरीके से डंका बजा। जहां देश के प्रधानमंत्री अपनी तारीफ कर रहे थे, तो सभी सांसद जो है आगे से टेबल को ऐसे ऐसे पीटते हुए दिखाई दिए। जहां ये समझ में आ जाता है कि साहब डंका बजा, तो समझ में आता है कि नहीं जी कुछ हुआ है, कुछ बोला है, जिस पर तमाम सांसद खुशी से उछल उठे हैं। पर जब यही भाषण जो है 1 घंटे 32 मिनट का चला, तो नतीजा और तस्वीर आपके सांसद हैं कि आपके अपने सांसद आपके भाषण को वहां बैठे बैठे नहीं झेल पाए। जहां आपको मेन मुद्दे पर बात करनी थी, उस मुद्दे से भटकाने के लिए तमाम बातें जो हैं वो आपने देश की जनता के सामने रख दी है। तो वही उसकी तस्वीर भी लोगों के सामने आई, जहां देश के प्रधानमंत्री जिस वक्त ये भाषण दे रहे थे, जो कि स्क्रीन पर आप ये तस्वीर देख रहे हैं, उसी दौरान जो है गौरव गोगोई वो मणिपुर के मुद्दे पर बोल रहे थे। जहां एक जगह गौरव गोगोई को सुनने के लिए 5.5 से 6 लाख लोग लाइव देख रहे थे, तो वहीं जब देश के प्रधानमंत्री सिर्फ अपने भाषण से दहाड़ करके अपने ही लोगों को बोर कर रहे थे और खाली कुर्सियों को अपनी दहाड़ सुना रहे थे, तो वहां लाइव में भी लोग देश के प्रधानमंत्री को सुनने के लिए नहीं जुटे। और एक सर्वे जो है वो लोगों द्वारा चलाया गया कि राहुल गांधी के भाषण को आप कितने मार्क्स देंगे, तो वहीं राहुल गांधी के भाषण को लोग 10 में 10 देते हुए दिखाई दिए। तो वहीं जब ये सर्वे न्यूज़ 24 द्वारा चलाया गया और ये पूछा गया कि मोदी जी के भाषण को आप कितने मार्क्स देंगे, तो एक झड़ी लग गई 0 की। जहां देश के प्रधानमंत्री मेन मुद्दे से भटकाने के लिए तमाम तरीके की बातें करते हुए दिखाई दिए, जहां उन्हीं के लोग उन्हें उनके झूठ को नहीं झेल पाए। कोई उबाही लेने लगा, कोई अंगड़ाई लेने लगा, तो कोई वहीं बैठे बैठे सोने लगा।
हर एक तस्वीर आपके साथ साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।